अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप सब अपने अपने घरों में खैर आफियत के साथ होंगे। आज मैं लाई हूँ बहुत ही आसान लेकिन बहुत ही इफ़ेक्टिव कहवे की रेसिपी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी आज की रेसिपी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने लिया है एक पैन में मैंने डाला है पानी मैंने लिया है 1.5 कप के करीब। किशमिश मैंने ली है आधा चाय का चम्मच या 6 से 7 अदद। बड़ी इलायची मैंने ली है 1 अदद। सौंफ ली है 1/4 चाय का चम्मच। दालचीनी का एक छोटा सा पीस लिया है। अदरक का एक बहुत ही छोटा सा पीस है जो मैंने लिया है। लहसुन की मैंने इसमें ली हैं 2 कलियां। चाय की पत्ती का मैंने लिया है 1/4 चाय का चम्मच। ये वही सादा चाय की पत्ती है जो हम रूटीन में अपने घर में इस्तेमाल करते हैं। तमाम अज्जा को पानी में शामिल करके हमने कहवे को चूल्हे पर रख दिया है बनने के लिए। अब हमें इतना पकाना है कि 1.5 कप से कम होके ये 1 कप के करीब रह जाए। वेदर चेंज होने की वजह से नज़ला खांसी की शिकायत आजकल बहुत आम है। नज़ला खांसी बलगम गले में रेशा गिरता है, उसके लिए ये कहवा बहुत ही इफ़ेक्टिव है। ये कहवा आप दिन में 2 बार इस्तेमाल कर सकते हैं, निहार मुँह और रात को सोते हुए। और जब भी आप ये कहवा तैयार करें तो ये हमेशा ताज़ा तैयार करें। कहवा हमारा बनकर तैयार हो गया है। ये देखें, ये वही कप है जिससे मैंने मेजरमेंट ली थी। 1.5 कप था ये पानी का, जो अब पककर 1 कप के करीब रह गया है। कहवे को हमने छान लिया है, ये तमाम अज्जा अलग हो गए हैं इससे। अगर आप चाहें तो कहवे को इस तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं, और अगर आप मीठे के बिना नहीं पसंद करते हैं तो आप इसमें शक्कर डाल सकते हैं 1 चाय का चम्मच, और बेहतर है कि शक्कर की बजाय आप इसमें 1 चाय का चम्मच शहद का इस्तेमाल करें। नज़ला खांसी रेशे बलगम के लिए कहवा बहुत मुफीद है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपना फीडबैक देना ना भूलें।